काशी और कैलाश का जो अंतर है, भगवान शिव, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने एक नया शोध किया है काशी के ऊपर के साथ। लेकिन हमारे भैरव जी है, ये भी भगवान शिव है, इसलिए मैंने पहला इनका नाम ले लिया है। अब मैं आपको काशी को सुनाता हूँ। जो कैलाश और काशी का अंतर है वो इस भजन के माध्यम से आपको मैं प्रस्तुत करता हूँ कि उज्ज्वल कैलाश से भी, उज्ज्वल कैलाश से भी काशी के सितारे, उज्ज्वल कैलाश से भी काशी के सितारे, वहाँ शिव के शीश पे गंगा, यहाँ शिव है गंगा किनारे, वहाँ शिव के शीश पे गंगा, यहाँ शिव है गंगा किनारे। उज्ज्वल कैलाश से भी काशी के सितारे, उज्ज्वल कैलाश से भी काशी के सितारे, वहाँ शिव के शीश पे गंगा, यहाँ शिव है गंगा किनारे, वहाँ शिव के शीश पे गंगा, यहाँ शिव है गंगा किनारे।